So today, this is basically a revision, an exam night review class. Open bite is defined by there is a lack of vertical overlap of the incisors when the buccal teeth are in occlusion. Buccal teeth occlusion mein hai aur incisors overlap nahi kar rahe. This is defined as anterior open bite. Posterior open bite kaise define karne? When the teeth are in occlusion, when the teeth are rest of the teeth are in occlusion and there is a space between the posterior teeth, isko hum keh rahe hain posterior open bite. Ab dekho ye lateral open bite ka iska naam bhi hum dusri tarah se de sakte hain, because some of the teeth are present. To posteriorly hai ya laterally hai, to isko aise lateral open bite bhi iska naam hai. Dusra incomplete overbite ka hai. Incomplete overbite ka matlab kya hai ki the lower incisors are unable to touch the palate or a tooth structure. For example, you can see the situation is there. Okay, here is the lower incisors and the lower incisors are not touching any part. Neither they are touching the dental structure nor they are touching the parietal tissue. For example, if they are touching, then the word complete is used. Complete overbite means that the lower incisors are touching either to the dental structure or either to the or to the parietal tissue. Complete का मतलब क्या है कि lower incisors opposite side पे opposing arch में किसी ना किसी चीज को touch कर रहे हैं. Incomplete का मतलब क्या है कि they are not touching on the opposite side in any way. अच्छा, अब इसकी causes क्या है anterior open bite के? Anterior open bite की causes हो सकती हैं skeletal soft tissue habit या trauma. Skeletal pattern पे कैसे हो सकता है? For example, आपको पता है कि downward and backward rotation of the mandible. Mandible is going downward and backward. So downward and backward rotation ki wajah se aapki jo hai, you can see anterior open bite aati chali jayegi. Theek hai, downward and backward rotation of the mandible ki wajah se anterior open bite aana shuru ho jayegi. However, aapko compensation ka concept hai, jis tarah class 2 mein compensate karte hain dental structure ke mandible short hai to low teeth procline ho jate hain, maxilla aage hai to upper teeth retrocline hote hain. Isi tarah vertical aur transverse plane mein bhi compensation hoti hai. Transverse plane mein compensation kaise hui ke maxilla agar transversely short hai to upper teeth flare kar sakte hain soft tissue pressure ki wajah se. Vertical plane mein kaise hai ke open bite skeletal tissue ki wajah se open bite aayi to dento alveolar compensation isme kya hogi, the teeth would start erupting and this open bite will tend to close with the eruption of the teeth. However, in the open bite cases, what would be happening? That there would not be a compensation. The teeth will try to compensate. However, with the lack of the compensation of the dentolar structure, you will be observing the lack of the overlapping of the incisors, which is we have defined as the anterior open bite. Okay. So, a vertical plane may, as we are having the downward backward rotation with the growth pattern, the anterior open bite become more and more marked. Okay. Isko hum is the skeletal open bite and dental open bite ko hum bade easily differentiate kar sakte hain iske skeletal ke characteristics ki wajah se. Jo lateral side pe hum dekh sakte hain ki lower facial height zyada hogi, antigonian notch hogi, downward backward rotation of the mandible hoga, gonial angle, ye wala angle jo hai wo gonial angle which be great, or lower facial height increase hogi, palatal tip down matlab ke palatal plane posteriorly tip down palatal plane hoga, aur jo hai wo aapko symphysis usme milega, thin milega. However, skeletal features ke sath sath aap kya dekhenge ki there would be a symmetrical open bite. Symmetrical kyun hai? Kyunki the cause is the bone. Bone ki wajah se jo hai wo downward backward rotation hui aur open bite aage. However, due to any habit ya kuch, to aapko ek symmetrical pattern jo hai wo yahan pe ye milega ki symmetrical anterior open bite. Theek hai, okay. So moving on, ye deteriorate kar sakti hai with the eruption of the second and third molar. Theek hai, aur इसमें क्या है कि ये लेटरल साइड पे इजी नहीं जा सकते. इसके अलावा एंटीरियर जो है वो एंटीरियर ओपन बाइट कैसे हो सकता है कि अगर कोई कंडाइल का ट्रॉमा हुआ, जैसे कंडाइल नेक पे कोई फ्रैक्चर हुआ और वो कंडाइल नेक जो है कंडाइल पे इशू की वजह से डाउनवर्ड बैकवर्ड रोटेट कर गया, उस वजह से कोई रिजॉर्प्शन या कोई पैथोलॉजी हो रही है, कोई नेक्रोसिस है, आर्थराइटिस आर्थराइटिस है, रोमाटाइड आर्थराइटिस है, इनकी वजह से कोई जॉइंट के ऊपर कोई प्रॉब्लम होने की वजह से जो है वो कंडाइलर रिजॉर्प्शन हो रही है और उस वजह से एंटीरियर ओपन बाइट आएगी. हमने स्केलेटल फैक्टर क्या डिस्कस किए, पहले अभी हम रिवाइज करते हैं. एंटीरियर ओपन बाइट क्या है कि व्हेन देयर इज लैक ऑफ द इंसाइजर्स. पोस्टीरियर ओपन बाइट क्या है, व्हेन इन द ओक्लूजन देयर विल बी ओवरलैप, देयर इज अ लैक ऑफ ओवरबाइट ओवरलैप ऑफ द पोस्टीरियर टीथ एंड दैट्स आल्सो कॉल्ड द लैटरल ओपन बाइट. इनकंप्लीट क्या है कि जब लोअर इंसाइजर्स जो है वो टच नहीं कर रहे या डेंटल स्ट्रक्चर या पैरेटल स्ट्रक्चर को. कंप्लीट क्या है कि जब वो उसको टच कर रहे होते हैं. कॉजेस इसकी क्या है, स्केलेटल सॉफ्ट टिश्यू और हैबिट या ट्रॉमा की वजह से.
स्केलेटल का हमने क्या डिस्कस किया कि एक स्केलेटल पैटर्न है जो डाउनवर्ड बैकवर्ड रोटेशन ऑफ द मैंडिबल की वजह से आ रहा है. इसमें डेंटो एल्वियोलर कंपनसेशंस हो रही है, हाउएवर द कंपनसेशंस हैव नॉट बीन एबल टू अकोमोडेट एंड टू कवर the downward backward rotation aur uski wajah se anterior open bite structure ho gayi. Theek hai, soft tissue pattern kya hai? Are you all aware of this ki we have to have anterior oral seal for the solving. Theek hai, the tongue has to come forward. If the lips are grossly incompetent then what is happening ki tongue jo aapke anterior oral seal bana rahi ho is tarike se seal bana rahi hai ki lips usme itna part play nahi kar rahe aur tongue to lower lip aa raha hai. Agar tongue to lower lip hoga to obviously usme curvature bhi itni zyada nahi hogi. ठीक है, और वो ओपन बाइट टेंडेंसी की वजह से आ रहे हैं. तो सॉल्विंग पैटर्न में और स्पेशली जिन पेशेंट में डिजिट सकिंग की हैबिट डेवलप हो चुकी हुई है, तो डिजिट सकिंग की हैबिट बेशक थोड़े टाइम के लिए भी एस्टेब्लिश हुई, एक दफा एंटीरियर ओपन बाइट आ गई, एंटीरियर ओपन बाइट आई, डिजिट सकिंग बेशक उसने 6 महीने की, बाद में उसने उंगलियां या अंगूठा चूसना छोड़ भी दिया, हुआ क्या कि उसके जो है वो टंग की कंपनसेटरी हैबिट या अडैप्टिव बिहेवियर बन गया टंग का, कि जिसकी वजह से द टंग हैज टू कम फॉरवर्ड टू एस्टेब्लिश एंड टू डेवलप एंटीरियर ओरल सील. अब उसकी वजह से क्या हुआ, चाहे वो पिछले 2-3 हफ्ते ही टंग करके ओपन बाइट डेवलप किया टंग थ्रस्ट की वजह से, लेकिन अडैप्टिव टंग थ्रस्ट की वजह से या टंग ओपन बाइट क्या है कि या दूसरी से क्या है कि एंटीरियर ओरल सील डेवलप करने की वजह से टंग जो फॉरवर्ड आ रही है बिटवीन द एंटीरियर टीथ ड्यूरिंग द सॉल्विंग व्हिच इज लीडिंग टुवर्ड द कॉज ऑफ द एंटीरियर ओपन बाइट. हाउएवर मतलब दो तरह से टंग थ्रस्ट हो सकती है, या अडैप्टिव व्हिच इज फॉलोइंग द डेवलपमेंट ऑफ द एंटीरियर ओपन बाइट टू सम रीजन या अदर, किसी भी वजह से एंटीरियर ओपन बाइट डेवलप हुई है उसके बाद टंग ने आगे आना ही आना है एंटीरियर ओरल सील डेवलप करने के लिए. हाउएवर देयर कुड बी अ प्रॉब्लम कि जैसे सेरेब्रल पाल्सी हो गई या मस्कुलर डिस्ट्रॉफी या कोई मसल्स में ऐसा इशू आ गया है कि जिसके न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम्स हो गए हैं, लेकिन वो बहुत रेयर होते हैं. ठीक है, जो एंडोजिनस या प्राइमरी टंग थ्रस्ट है, प्राइमरी टंग थ्रस्ट क्या है कि वो टंग थ्रस्ट कर रही है विदाउट एनी प्राइमरी कॉज, मतलब सॉरी एज अ प्राइमरी कॉज जो है वो टंग थ्रस्ट उसमें आ रहा है. ठीक है, दिस इज नॉट अडैप्टिव and this is not secondary to any other problem. ठीक है, इसको distinguish करना adaptive tongue thrust से बहुत मुश्किल है. वैसे उसके features क्या आते हैं कि अगर tongue endogenous tongue thrust या macroglossia हो तो obviously आपको मिलेंगे कि tongue के ऊपर side पे निशान पड़े हुए होंगे, आप patient को कहेंगे कि मुंह बड़ा खोलो तो mouth will be full of the tongue, मतलब उसके मुंह में जारी बात है macroglossia. common sense क्या कहती है कि tongue ज़्यादा बड़े size की होगी, और इसके क्या key features हैं macroglossia के मुंह खुलवा के देखेंगे तो वो लोअर प्रीमोलर्स या लोअर टीथ के ऊपर जबान आ रही होगी. पेशेंट से कहेंगे जबान बाहर निकाल के देखो तो उसके क्योंकि सॉफ्ट रेस्टिंग पोजीशन ऑफ द टंग के ऊपर प्रीमोलर्स वगैरह उसको टच कर रहे होंगे तो उसके ऊपर स्ट्राइएशन या डिमार्केशन वगैरह बनी हुई होंगी. ठीक है, अच्छा, इसके साथ आपको एंडोजिनस टंग थ्रस्ट के साथ सिग्मेटिज्म में भी आपको मिलेगा, यानी लिपसिंग की साउंड उसमें आ रही होगी. और जाहिर बात है एंडोजिनस टंग थ्रस्ट है तो अपर लोअर टीथ डेफिनेटली विल बी प्रोक्लाइंड बाय द इफेक्ट ऑफ द स्टेट. ठीक है, और इसके अलावा अगर कोई न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम है, जाहिर बात है सेरेब्रल पाल्सी या मस्कुलर डिस्ट्रॉफी, उसमें आपको टंग थ्रस्ट मिलेगी और बाकी सारे जो है वो फेशियल मसल्स की टोनिसिटी वगैरह आपको कम मिलेगी विच इज लीडिंग टू दिस कॉज. क्विकली रिवाइज, स्केलेटल हमने क्या पढ़ा था, डाउनवर्ड बैकवर्ड रोटेशन ऑफ मैंडिबल है जिसमें कि कंपनसेशन ऑफ द डेंटल एल्वियोलर सेगमेंट नहीं तरीके से हो पा रहा, एंटीरियर ओपन बाइट बने जो कि सिमेट्रिकल है सॉफ्ट टिश्यू के फैक्टर्स में आए, तो अडैप्टिव टंग थ्रस्ट है या एंटीरियर ओरल सील के लिए आ रहा है टंग आगे व्हिच इज प्रिवेंटिंग द एरप्शन ऑफ द एंटीरियर डेंटल एल्वियोलर सेगमेंट. ठीक है, अच्छा, ये जो एंटीरियर टंग थ्रस्ट है ये आप एंडोजिनस फंक्शनल या प्राइमरी टंग थ्रस्ट के साथ डिफरेंशिएट करना बहुत डिफिकल्ट होता है, मैक्रोग्लॉसिया वगैरह की वजह से होता है और न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम की वजह से होते हैं. इसके अलावा इसमें और कोई बात नहीं आपके इसमें लिखी हुई. मूविंग ऑन हैबिट, कौन कौन सी हैबिट की वजह से टंग थ्रस्ट हो सकती, एंटीरियर ओपन बाइट हो सकती है, कॉमन सेंस डिजिटल सॉरी पर्सिस्टेंट डिजिट सकिंग हैबिट. ठीक है, और इसका आपको करेक्टरिस्टिक क्या मिलेगा कि एंटीरियर ओपन बाइट वुड बी एसिमेट्रिकल. जाहिर बात है एक साइड से बचा टंग थ्रस्ट सॉरी थंब सकिंग कर रहा होगा तो इट वुड बी लाइक एसिमेट्रिकल, और उसमें आपको एसोसिएटेड पोस्टीरियर क्रॉस बाइट ड्यू टू द कंस्ट्रिक्शन ऑफ द
ड्यू टू द कंस्ट्रक्शन ऑफ द अपर आर्च है वो मिलेगी. क्यों अपर आर्च वजह से, क्योंकि उसका सकिंग के प्रेशर की वजह से जब वो अंगूठा रखेगा अपने पैलेट के ऊपर तो बक्सिलेटर मसल ज्यादा टाइट हो जाएंगे, टंग की पोजिशन लोअर लिप लोअर हो जाएगी और प्रेशर जो है वो आपके पैलेट के ऊपर आ रहा होगा, जिसकी वजह से जो है वो आपका क्रॉस बाइट डेवलप हो रही होगी. डेफिनेटली ये डिपेंड करता है कि कितने टाइम के लिए करता है और कितने, इसमें ये इतना मैटर नहीं करता कि कितने प्रेशर के साथ वो कितने फोर्सफुल हैबिट है. द पॉइंट इज कि उस हैबिट के लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर ये होता है कि कितने टाइम के लिए जो है वो ये काम कर रहा है. ठीक है. अच्छा, उसके बाद ये है कि अगर ये वो हैबिट स्टॉप भी कर देता है, ठीक है, तो उसके बाद भी जो है वो टंग थ्रस्ट कंटिन्यू रहती है आगे आना इन ऑर्डर टू डेवलप एंटीरियर सील. ठीक है, हैबिट में उसने कोई दो बातें की हैं सिर्फ, कि एक हैबिट क्या है कि टंग जो है वो परसिस्टेंट डिजिट सकिंग की हैबिट होगी मिक्स्ड डेंटिशन में, जिसकी वजह से देयर विल बी रिस्ट्रिक्शन ऑफ डेवलपमेंट ऑफ द इंसाइजस. ठीक है, दूसरा क्या बात की है कि इस एंट्री ओपन बाइट की वजह से जो है ये एसिमेट्रिकल होगी और पोस्टीरियर क्रॉस बाइट आ रही होगी ड्यू टू द कंस्ट्रक्शन ऑफ द पैलेट. और इसमें यह है कि अगर वो हैबिट खत्म हो भी जाती है, क्योंकि एंट्री ओपन बाइट एक दफा डेवलप हो चुकी है और उस हैबिट की वजह से अडेप्टिव टंग थ्रस्ट की स्टार्ट हो गया हुआ है, तो वो टंग थ्रस्ट कंटिन्यू रहेगा जो कि एंटीरियर ओपन बाइट को मेंटेन और होल्ड करके रखेगा. लोकलाइज्ड फेलियर ऑफ डेवलपमेंट भी हो सकते हैं. लोकलाइज्ड फेलियर ऑफ डेवलपमेंट क्या है कि जैसे लेफ्ट ओपन पैलेट में आप देख सकते हैं जिसमें कोई वो वक्ती तौर पे वहां पे कोई एरिया ऑफ प्रॉब्लम आया है. माउथ ब्रीदिंग के बारे में क्या है कि माउथ ब्रीदिंग जब करेंगे जैसे कि नेजल ऑब्स्ट्रक्शन आ रही है, नेजल ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से क्या हुआ कि द पेशेंट हैज टू कीप द मैंडिबल ओपन एंड वाइड, उसकी वजह से दे हैव अलाउड द ओवर डेवलपमेंट ऑफ द बकल सेगमेंट. ठीक है, ओवर डेवलपमेंट ऑफ द बकल सेगमेंट जो है वो स्टार्ट हो गया, जिसकी वजह से लोअर फेशियल हाइट जो है इंक्रीज करना शुरू किया. अब देखो लोअर फेशियल हाइट में आपको पता था 2:1 के रेशियो है, 1 mm जो है वो पोस्टीरियर एक्सट्रूड करेंगे तो 2 mm की आगे से एंट्री ओपन बाइट आ रही होती थी, आपने प्रॉफिट में पढ़ा था. ठीक है, तो अब क्या हुआ कि क्योंकि आप माउथ ब्रीदिंग की वजह से मोस्ट ऑफ द टाइम जब दारी बात है ब्रीथ तो वो हर वक्त ही कर रहे हैं, मोस्ट ऑफ द टाइम द पोस्टीरियर आर आउट ऑफ ऑक्लूजन. As the posterior out of occlusion, so they have allowed the over development of the buccal segment, which is leading to the increased lower third of the face, or this is leading to development of the greater incidence of the anterior open bite. ठीक है, अब इसमें क्या देखा गया है कि वो पेशेंट जो कि ENT स्पेशलिस्ट के पास रेफर होते हैं टॉन्सिलेक्टमी और एडेनोइडेक्टमी की वजह से दे हैव इंक्रीज्ड लोअर फेशियल हाइट एज कंपेयर टू द कंट्रोल. अच्छा, मतलब उन्होंने लॉजिक क्या डेवलप की या अपनी मंतक क्या वो कह रहे हैं, वो ये कहते हैं कि जी ये कहते हैं कि टॉन्सिलेक्टमी और एडेनोइडेक्टमी के लिए जितने भी पेशेंट ENT को रेफर हो रहे हैं उन सब में जो है माउथ ब्रीदर में आपको लोअर फेशियल हाइट इंक्रीज मिलेगी. इसका क्या मतलब हुआ कि जिन पेशेंट में माउथ ब्रीदिंग की हैबिट थी उसमें लोअर फेशियल हाइट इंक्रीज हुई और ओवर डेवलपमेंट आपने देखा और ये देखा कि जो है वो एंटीरियर ओपन बाइट आ रही थी. और एवर दिस वाज वन स्टडी, लेकिन जो दूसरी स्टडी जिसको कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है वो ये है कि उस डिफरेंस स्मॉल था और ये अभी अच्छे तरीके से एविडेंस एस्टेब्लिश नहीं हो सका. और एवर फॉर योर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू आप ये बड़े कह सकते हैं कि माउथ ब्रीदिंग की वजह से जो ओवर डेवलपमेंट ऑफ द बकल सेगमेंट व्हिच इज लीडिंग टू द इंक्रीज इन द face height and leading to development of the anterior open bite. However, the evidence is not so established. Evidence is not so much established ka matlab kya hai ki bahut strong scientific evidence yes studies has not proven this point so far. Am I clear on this point? Okay. अच्छा, उसके बाद क्या है डेंटल लेवल ट्रॉमा. डेंटल लेवल ट्रॉमा में क्या है, सिंपल एक ही बात उसमें की हुई है कि अगर डेंटल लेवल ट्रॉमा होता है और वो तो जो है वो एल्वोलस हाउसिंग से ज्यादा देर तक बाहर रहता है और उसको आप दोबारा उठा के लगाते हैं तो आपको पता है कि 60 मिनट से ज्यादा वो बाहर आए तो री इम्प्लांटेशन के बाद जो है वो एंकलोस्ड हो जाएगा. एंकलोस्ड हो जाएगा तो पूरा डेंटो एल्वोलर सेगमेंट ग्रो नहीं करेगा. डेफिनेटली जो है वो अपर लेबियल सेगमेंट या लोअर लेबियल सेगमेंट सबसे ज्यादा प्रोन है फॉर डेंटो एल्वोलर ट्रॉमा. डेंटो एल्वोलर ट्रॉमा हुआ, ये टीथ इंजर हुए और अगर एंटीरियर सेगमेंट में डेंटो एल्वोलर सेगमेंट में एंकाइलोसिस डेवलप हुई
तो एंकाइलोसिस होने की वजह से उसके डेनफिलर सेगमेंट की पूरी ग्रोथ रुक जाएगी, ग्रोथ रुकने की वजह से आपको एंटीरोपन बाइट मिल जाएगी। दैट्स इट। क्विकली रिवाइज करते हैं, कॉजेस क्या थे, माउथ ब्रीदिंग कैसे कॉज कर रहा है कि ओवर डेवलपमेंट ऑफ द बकल सेगमेंट है व्हिच इज इंक्रीजिंग द लोअर थर्ड ऑफ द फेस एंड मे डेवलप एंटीरोपन बाइट बाय 2:1 रेशियो, 1 mm अगर एक्सट्रूड करता है पोस्टीरियर तो 2 mm के आगे से ओपन बाइट है। ट्रॉमा कैसे है, डेनफिलर का ट्रॉमा हुआ व्हिच मेड इफ द डेनफिलर ट्रॉमा डेवलप the ankylosis of any of the tooth, तो उसके associated dentalular segment, dentalular alveolus जो है वो grow करना बंद कर जाएगा ankylosis की वजह से, इसकी वजह से anterior bite आ जाएगी। Habit क्या है कि thumb sucking वगैरह या digit sucking की वजह से जो है वो there would be restriction of the development of the incisors और characteristically asymmetric होगा और posterior क्रॉसबाइट उसमें आ जाएगी, जिसकी वजह से अगर कुछ महीने भी ये हैबिट रही तो वो ये प्रॉब्लम कर देगा। सॉफ्ट टिश्यू पैटर्न क्या था कि टंग थ्रस्ट हो रही है और टंग थ्रस्ट अडेप्टिव हो सकती है, एंडोजेनस हो सकती है बीच में डेवलप इनटू द, और स्केलेटल फैक्टर्स क्या थे, डाउनवर्ड बैकवर्ड रोटेशन ऑफ द, डाउनवर्ड बैकवर्ड रोटेशन की वजह से इफ द डेंटो एल्वियोलर एंटीरियर सेगमेंट ऑफ द मैक्सिलर एंड मैंडिबल फेल टू कंपनसेट the downward backward rotation of the mandible, that this will lead to development of the anterior bite. Char kya causes hain, trauma, soft tissue, skeletal pattern aur koi habit. Habit kya thi, digit sucking, trauma mein kya hua ke ankylosis ho gaya dental anterior segment pe kisi tooth ka jo develop nahi kar paya to anterior bite aa gayi. Soft tissue mein key feature kya tha ke tongue thrust hogi, endogenous hogi, wo hoga. Skeletal pattern mein downward backward rotation of the mandible which mainly tha. Management mein aa jaye, management mainly depend karti hai ke किस एज ग्रुप में आप उसको ट्रीट कर रहे हैं। ऑब्वियसली कॉमन सेंस की बात है कि मैनेजमेंट में अगर मैं इसको बात करूं तो किस एज ग्रुप में आप उसे ट्रीट कर रहे हैं और कितनी सिवियरिटी का प्रॉब्लम है। सो मैनेजमेंट डेफिनेटली स्टार्ट विद द, आई ऑलवेज से कि जो मैनेजमेंट का जो पार्ट है, पहला स्टेप तो उसकी डायग्नोसिस का होता है कि डायग्नोसिस, व्हाट इज डायग्नोसिस, द डेवलपमेंट ऑफ द डेवलपमेंट या इनलिस्टिंग द प्रॉब्लम लिस्ट, ठीक है, कि वो क्या क्या मसला हो रहा है। पहला आपने उसको डायग्नोस किया कि क्या क्या उसमें इश्यूज आ रहे हैं, पोस्टीरियर क्रॉस बाइट है या नहीं, एंटीरियर बाइट के साथ ही क्या उसमें है, फिर उसकी मैग्नीट्यूड को आपने देखा कि कितने कितना ज्यादा इश्यू है, फिर उसके बाद अगला स्टेप है उसकी कॉज को आइडेंटिफाई करना। हाउएवर इन द ऑर्थोडॉन्टिक दिस माइट बी डिफिकल्ट टू एग्जैक्टली आइडेंटिफाई द एटियोलॉजी, हाउएवर विद सम गुड हिस्ट्री, विद सम गुड क्लिनिकल एग्जामिनेशन टेक्निक्स यू मे बी एबल टू आइडेंटिफाई the cause of the, for example, jo hai, if you ask the question ki patient presenting with an anterior bite ki wo thumb sucking karta hai, straight way aapko usko diagnose kar sakte hain ki kis wajah se hai. However, regarding the anterior bite, the management is very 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 easy in the mixed dentition. You simply give a habit breaker or you can manage the open bite. However, if the same thing you face in the skeletal pattern and in the 20s or 30s, this may become an extremely challenging case because so many other things you have to balance and manage, or sometimes you have to compromise on the treatment. So my point is, so far is clear regarding the management. First of all is we try to identify the cause so that we start correcting the cause if it's a mixed dentition. Phir kis age group mein aa raha hai aur kitna magnitude of the problem hai, theek hai ki kitna wo bada hai. Agar mixed dentition mein aa raha hai to the management can start with the cessation of the digit sucking habit. Uska protocol aapne detail mein padha hua hai. Digit sucking mein aap se kya hai, reward approach hai, explanation hai, usko jo hai wo counseling ke sath hum karte hain. Please note down, we never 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 punish any patient for the management of the bite. However, I have shared in the group the management protocol for British Orthodontic Society guidelines 2000. They have the protocol, they have intraoral appliance, extraoral management technique. Extraoral mein kya hai ki uska haath band denge, ungliyan band denge, niche band tape de denge, uske upar kadvi ko dawa laga denge, cocaine keh raha hu, एंटी मलेरियल ड्रग्स जो है वो उसके कड़वी दवा उसके अंगूठे पे लगा दी जाती है, चिप एंड टेप से कर सकते हैं। इंट्राओरल अप्लायंसेस में आ जाए तो प्लीज मेक श्योर कि यू आर गिविंग द अप्लायंस, आप बच्चे के साथ लड़ाई नहीं कर रहे, आप बच्चे के साथ लड़ाई नहीं कर रहे। इट इज जस्ट अ रिमाइंडर, यू कैन नॉट ट्रीट एनी ऑर्थोडॉन्टिक पेशेंट अनटिल अनलेस ही और शी एग्रीज फॉर द ट्रीटमेंट।
प्लीज नोट डाउन रिगार्डिंग द मैनेजमेंट ऑफ द डिजिट सिकिंग, कि जब तक बच्चा एग्री नहीं कर रहा, फॉर एग्जाम्पल रिमूव प्लाइंस, जाहिर बात है उसमें चांसेस ये होंगे कि वो उसको पहनना भूल जाए, ठीक है, और उसको एक इमोशनल सपोर्ट जो है वो इज इमोशनल सपोर्ट फ्रॉम द from the parents is always required. और anterior open bite का patient आता है digit sucking habit के साथ, पहली managemental approach जो होती है, I sit with the parents and talk to them कि this is a sign of negligence, कि बच्चा घर में जो है वो किसी चीज की कमी या एहसास कमतरी का शिकार हो रहा है, ठीक है. तो इस चीज को आप ओपनली डिस्कस करें पेरेंट्स के साथ, और इस चीज को एड्रेस करना बहुत जरूरी है कि इमोशनल सपोर्ट के साथ ये ट्रीटमेंट स्टार्ट होगा डिजिट सकिंग हैबिट का, ठीक है. फिर आपको मरीज के साथ, स्पेशली बच्चे को, इस लूप या इसमें इनकरेज करना जरूरी है कि जो है वो उसको, दिस ट्रीटमेंट इज फॉर यू नॉट ऑन यू, अदरवाइज वो आपके अप्लायंस को टोटली रिजेक्ट कर देगा. रिमूव अप्लायंस में रिगार्डिंग कमिंग बैक टू द पॉइंट, इसके लिए डिफरेंट काइंड ऑफ अप्लायंसेज हो सकती हैं, जिसमें के ऊपर बॉन्डेड भी हो सकते हैं कि इंटीरियर साइजेस के पीछे बॉन्ड कर देते हैं, क्रिप्स या बैंड्स के साथ जो है वो आ सकते हैं, जिसमें कि टंग जो है वो एंटीरियरली जो है वो ना आ सके. जी अली, अली क्या कहना चाह रहे हो? Speak, unmuted your mic. Beta. Okay. ठीक है. तो इसमें क्या है कि एंटीरियर ओपन बाइट की मैनेजमेंट में डिजिट सकिंग हैबिट जो है उसको आप पहले सबसे पहले एड्रेस करना शुरू करेंगे. कोई बच्चा जो कि थम सकेंगे कुछ कर रहा हो तो आप उसको रिप्लेस कर सकते हैं कि किसी पैसिफायर के साथ, या क्योंकि उसके साथ तो आपको डमी के साथ जो है वो रिप्लेस करना बहुत इजी हो जाता है. एक दफा आपने उसकी हैबिट डिजिट सकिंग से चूसनी, अगर आपको पता हो कॉन्सेप्ट, कि उस पर शिफ्ट कर दिया, तो उसका चूसनी को छुड़वाना जो है वो ज्यादा इजी हो जाता है एज कम्पेयर टू द बच्चों में या उसमें. तो मूविंग ऑन, स्केलेटल पैटर्न, उसमें क्या होता है कि डाउनवर्ड बैकवर्ड रोटेशन मिल रही होती है एंटी ओपन बाइट में, और वो आप उसको मैनेज इसमें कर सकते हैं, ठीक है. अच्छा, उसमें ये है कि दूसरा, अगर हम मैनेजमेंट ऑफ द एंटी ओपन बाइट में आए तो देयर इज नो एविडेंस के करेक्शन ऑफ द एंटी ओपन बाइट जो है वो किसी स्पीच प्रॉब्लम को ठीक कर देगी, ठीक है. यू कैन नॉट कमिट विद द पेरेंट्स और द फैमिली कि दिस इज गोइंग टू करेक्ट द speech problem. You need to consult the speech therapist, and the involvement of the speech and language therapist is also required along with the orthodontic intervention, or definitely you will be correcting in involving the speech therapist after the correction of the anterior open bite. However, अगर आपका एडोलेसेंस एज ग्रुप में है तो यू कैन यूज द मैनेजमेंटल अप्रोच विच वी क्लासिकली यूज फॉर द मैनेजमेंट ऑफ द वर्टिकल प्लेन, जैसे कि हाई पुल हेड गियर, थिक बाइट प्लेन्स वगैरह हम यूज करते थे, तो वो हम यूज कर सकते हैं अगर स्केलेटल प्रॉब्लम है. बेटा बिल्कुल सिंपल सी बात है कि अगर हम उसके मैनेज करना शुरू कर रहे हैं तो स्टार्ट करेंगे उसकी कॉज के साथ कि वो क्यों हो रहा है, क्योंकि हैबिट है तो हम हैबिट को एड्रेस करना शुरू करेंगे. प्रेफरेबली स्टार्ट करते हैं काउंसलिंग अप्रोच के साथ. रिवार्ड अप्रोच क्या है कि बच्चे को हम उसको रिवॉर्ड करते हैं कि किसी की आपने ये हैबिट छोड़ दी, आज इतने घंटे आपने नहीं पहना या वो नहीं किया, तो उसको इनाम देते हैं, ठीक है. इसकी सिंपल मिसाल आप ये ट्रिक आप यूज कर सकते हैं कि जिस तरह मैंने आप लोगों के साथ एमसीक्यूज में रिवार्ड टेक्निक यूज की. आप कहते थे इंटरनेट नहीं चल रहा है, वो तो मैंने कहा कि रिवार्ड टेक्निक है, दिस ओनली विन विन सिचुएशन, तो हर एक का इंटरनेट चलना शुरू कर दिया. सो मूविंग ऑन, कि रिवार्ड टेक्निक क्या है कि आप उसे क्रिटिसाइज करने के बजाय, ठीक है, criticize करने के बजाय we are just talking, we are just encouraging the child for external approach है, internal approach है, magnitude के साथ problem कर रहे हैं. अगर hypoledger की age है, adolescence में है, तो हम उसमें ये use कर सकते हैं. skeletal problem है तो skeletal address करना शुरू करेंगे. अगर dental problem है, for example anterior open bite है किसी habit की वजह से, low angle या normal angle patient है, definitely we are not going to use hypoledger or thick bite में. कॉमन सेंस. इसी तरह एक पेशेंट है जिसकी आपको पता है एंटीरियर ओपन बाइट पोस्टीरियरली एक्सटेंडेड है पीछे तक, वो प्लीज कीप योरसेल्फ म्यूट, प्लीज कीप योरसेल्फ म्यूट, तो पोस्टीरियरली एक्सटेंडेड है,
तो आप उसमें क्या कर सकते हैं, हाइपोलाइट कर सकते हैं, प्रोवाइडेड कि एज ग्रुप जो है वो उसका उसमें आ रहा है कि जिसमें कि हम उसके स्केलेटन को मैनेज कर सकते हैं। देर आर सर्टन कंडीशन वेयर वी एक्सेप्ट एंटीरोपन बाइट, तीन कंडीशन है जहां पर हम उसे कर सकते हैं, कि जो बहुत ही माइल्ड केसेस हैं या बहुत एक्सट्रीम केसेस हैं, सिवियर मैलोक्लूजन है जहाँ पेशेंट इज नॉट मोटिवेटेड फॉर सर्जरी। फॉर एग्जाम्पल देखो बेटा, हमने डिसाइड किया था क्लास में कि हम डिफ्रेंशिएट करते हैं सर्जिकल वर्सेस नॉन सर्जिकल पेशेंट में। इस पेशेंट जिसमें कि सर्जरी होने वाली है, फॉर एग्जाम्पल मैं आपके सामने सिनेरियो रखता हूँ कि पेशेंट प्रेजेंटिंग विद एंटीरियर ओपन बाइट विद ऑप्टिमम शो ऑफ इंसाइजर्स एट रेस्ट एंड ऑप्टिमल शो ऑफ द टीथ एट अ स्माइल, ठीक है, उसमें एंटीरियर ओपन बाइट भी है, तो अब उस पेशेंट में आप एक्सट्रूजन ऑफ द इंसाइजर्स तो नहीं कर सकते ना, क्योंकि उसकी मिनिस्थेटिक खराब हो जाएगी, एक बात। दूसरी है कि उसकी एंटीरियर ओपन बाइट 8 मिलीमीटर की है, लेट से मैं कहता हूँ, तो अब इतनी ओपन बाइट जो है वो आप मोलर्स के इंट्रूजन के साथ नहीं ठीक कर सकते, इतनी सिवियर मैग्नीट्यूड ऑफ द प्रॉब्लम। सो दोज केसेस हु आर डेफिनेट केस फॉर ऑर्थोगनेटिक सर्जरी, दोज केसेस हु आर अ ट्रू कैंडिडेट फॉर ऑर्थोगनेटिक सर्जरी, लेकिन आप उसकी अगर ऑर्थोडोंटिक के साथ ट्रीटमेंट करेंगे तो वो कंप्लीट केस ऑफ रिलैप्स होगा, या वो उसके मिनिस्थेटिक या फेस को डिटोरिएट कर सकता है। तो वो केस अगर इफ द पेशेंट इज नॉट विलिंग फॉर द सर्जरी देन वी विल स्किप द ट्रीटमेंट, ठीक है। देयर आर सर्टेन सिचुएशन के जहां पर उसको एक्सेप्ट करते हैं, व्हाट आर द सिचुएशन, या माइल्ड केसेस हैं या सिवियर केसेस है। इतना ही माइल्ड अगर है कि बिल्कुल ही माइनस एंट्री ओपन बाइट है तो उसको हम इसलिए भी ट्रीट नहीं कर सकते कि हम उसे करें तो ये इज वन ऑफ द अनस्टेबल कंडीशन, या टंग उसके साथ अडेप्ट हुई है तो इट्स वेरी चैलेंजिंग, तो उसको हम एक्सेप्ट करने के ऑप्शन भी दे सकते हैं, क्योंकि अगर मैंने स्टैटिक किया उसमें सब कुछ ठीक है उसकी, मतलब एंट्री ओपन बाइट में क्या ये मसला आ रहा होता है कि सिर्फ उससे च्यू नहीं किया जा रहा था, सामने से इंसाइज नहीं कर सकता, और किसी सोशल इवेंट पे उसको कोई बर्गर या कोई ऐसी बर्गर काटना पड़ रहा है तो उसको इंसाइज नहीं कर सकता, बड़ी एम्बेरसिंग सिचुएशन में उसको बाइट करेगा। बाकी उसके स्थैटिक रीजन हो सकते हैं, देखो अगर अंडर डेवलपमेंट ऑफ द अपर लेबल सेगमेंट है तो क्या हुआ कि इंसाइजेस शो नहीं आएगा, तो मैनेजमेंट कैसे बेस कर रही है द वेरी सीरियस कंसर्न द इम्पोर्टेंस इज गिवन टू द मिनिस्थेटिक। आपके पास एंटीरियर ओपन बाइट का पेशेंट है, वो स्माइल करते हैं उसके दांत ही नजर नहीं आ रहे, फॉर श्योर उसका ट्रीटमेंट एक्सट्रूजन ऑफ द अपर इंसाइजेस होगा, कॉमन सेंस, ठीक है। तो मूविंग ऑन कि कहां पे हम ट्रीटमेंट नहीं करते, बहुत माइल्ड केसेस में, बहुत सिवियर केसेस में व्हिच आर केस फॉर ऑर्थोगनेटिक सर्जरी एंड द पेशेंट इज नॉट मोटिवेटेड एनफ फॉर गोइंग फॉर अंडरगोइंग द ऑर्थोगनेटिक सर्जरी। और इसके बाद तीसरी सिचुएशन थी कि वेयर द सॉफ्ट टिश्यू एनवायरनमेंट इज नॉट फेवरेबल, फॉर एग्जांपल द लिप्स आर मार्कली इनकॉम्पिटेंट एंड देयर इज एंडोजेनस टंग सच इज एक्सपेक्टेड, ठीक है। इफ द लिप्स आर incompetent and there is endogenous functional endogenous tongue thrust or aapke jo hai wo ting ye jo hai wo nahi kisi tarike se ho pa raha, nahi stable situation hai, to aap zyada uske sath ladai karne se behtar hai, patient motivated nahi hai ki you accept the anterior open bite, kahan karenge accept, mild cases mein, severe cases mein aur soft tissue imbalances ke patient mein। Acha orthodontic management jo hai wo definitely age pe depend kar rahi hai, age pe kaise, agar aap ye gaur se dekhe to hypal headgear hum kisi 25 saal ke patient mein de sakte hain, for sure nahi, ठीक है ना। टेम्पररी एंकरेज डिवाइस क्या ये हम 10 साल के बच्चे में दे सकते हैं, फॉर श्योर नहीं, क्योंकि द बोन हैज टू बी स्ट्रॉन्ग इनफ कि वहां पे टैड लग सके, कम से कम 12-13 साल के बच्चे के बाद हम टैड लगाना शुरू करते हैं, है ना, क्योंकि क्योंकि अपर की मैक्सिला की बोन बहुत स्पॉन्जी है, मैंडिबल की बोन बहुत सॉफ्ट है, एटलीस्ट पेशेंट 12-13 साल से ज्यादा को हो तो हम उस पर टैड लगा के मैकेनिक्स कर सकें। तो मेथड ऑफ द जो है एंटीरियर बाइट करेक्शन, पहले तो हमने सिंपल सी एक बार डिसाइड की कि हमने एंटीरियर को एक्सट्रूड करना है या पोस्टीरियर को इंट्रूड करना है, ठीक है। पहले तो हम बिल्कुल ये चीज डिसाइड कर रहे हैं कि हमने एंटीरियर को एक्सट्रूड करके एंटीरियर ओपन बाइट ठीक करनी है या पोस्टीरियर को इंट्रूड करके ठीक करनी है, ये किस चीज के ऊपर डिपेंड कर रहा है, कॉमन सेंस इज कि दिस डिपेंड अपॉन द मिनिस्थेटिक, स्माइल के ऊपर, स्माइल के ऊपर अगर टीथ बिल्कुल ऑप्टिमम है, बिल्कुल इंसाइजर शो ठीक है, तो डेफिनेटली हम इंसाइजर को एक्सट्रूड नहीं करेंगे। अगर इंसाइजर शो कम है, ठीक है, और हमने उसके मिनिस्थेटिक इंप्रूव करना है तो डेफिनेटली उसके साथ ठीक करेंगे। फिर दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर है वर्टिकल पैटर्न का। वर्टिकल क्या है कि अगर कोई पेशेंट जो है वो सिंपल मैं मिसाल देता हूँ कि है हाई एंगल, ठीक है, हाई एंगल है, तो हम उसके मोलर्स को इंट्रूड करके उसके वर्टिकल को ठीक कर सकते हैं, गॉट इट,
तो उसके वर्टिकल पैटर्न के ऊपर जो है मोलर्स की सिंपल लॉजिक क्या है कि जिस तरह हमने अभी ओपन बाइट की कॉज पढ़ा कि ओवर डेवलपमेंट ऑफ द पोस्टीरियर सेगमेंट एंटेरोलर सेगमेंट की वजह से जो है वो एंटीरियर ओपन बाइट आ रही थी, बिल्कुल इसी तरीके से जो इंट्रूजन ऑफ द पोस्टीरियर टीथ है उसकी वजह से भी आपकी जो है वो एंटीरियर ओपन बाइट ठीक हो सकती है। मेथड्स पे आ जाते हैं, एज वाइज चलते हैं कि एज कैसे, जैसे एज आगे जाती जा रही है, देखो ग्रोइंग पेशेंट में है तो हम हाइपोल हेडगियर दे लेंगे, ठीक है। बकल कैपिंग ऑन द रिमूवल या फंक्शनल पैंट्स, ये भी हम ग्रोइंग पेशेंट में दे सकते हैं। थोड़ा सा हम आगे चलते हैं तो जरा सा बच्चा बड़ा हुआ, ग्रोथ स्पर्ट से बाहर निकला, तो फिक्स अप्लायंसेस या रिपेलिंग मैग्नेट तो हम किसी एज में भी दे सकते हैं, स्पेशली ग्रोइंग में ज्यादा अच्छा रहेगा। बहुत ही कम यूज होता है, आई हैव नेवर सीन रिपेलिंग मैग्नेट्स, क्लिनिकली अप्लाइड चीज नहीं है, क्योंकि इसका बहुत इशू क्या होता है मैग्नेट्स का कि बहुत ही बल्कि अप्लायंस बना देता है, तो थ्रेटिकल सी चीज है। हाइपल हेड गियर, फंक्शनल अप्लायंस, रिमूवेबल लाइंस के ऊपर कैपिंग, फिक्स अप्लायंसेस, रिपेलिंग मैग्नेट या टेम्प्री एंकरेज डिवाइस के साथ कर सकते हैं। टेम्प्री एंकरेज डिवाइस डेफिनेटली एडल्ट्स भी रखेंगे, यहाँ पे टेम्प्री एंकरेज डिवाइस टैट हम कह रहे हैं, टैट फॉर टेम्प्री एंकरेज डिवाइस। टेम्प्री इसको क्यों कहा कि आफ्टर द करेक्शन ऑफ द मैलोक्लूजन या एंटीरियर ओपन बाइट, हम इसको टैड को रिमूव कर देते होते हैं, ठीक है। यहाँ पे ये बकल एक्सपेक्ट पे लगा हुआ है और इसी तरह पैरेटल एक्सपेक्ट पे लगा हुआ होता है और ये पूरे पोस्टीरियर सेगमेंट को इंट्रूड कर रहा है, यू कैन सी ओवर देयर, ठीक है। ये सारा सेगमेंट एक्सट्रूडेड है तो ये यहाँ से बकल और लिंगुअल अटैचमेंट के साथ ये पावर चेन या इलास्टिक मेड्यूल्स जो है वो बकल से लिंगुअल जा रहे हैं और इस पूरे सेगमेंट को जो है वो इंट्रूड करता चला जा रहा है। यू कैन सी ये यहाँ से ये सेगमेंट पूरा इंट्रूड कर गया। आप देखें ना, इस पेशेंट की लोअर फेशियल हाइट जो है वो ज्यादा है, इस पेशेंट की लोअर फेशियल हाइट ज्यादा है, आपने पोस्टीरियर सेगमेंट को इंट्रूड किया तो इसकी लोअर फेशियल हाइट कम हो गई। और अगर आप यहां से देखें तो इसका अपर इंसाइजर टू अपर इंसाइजर स्टोमियन रिलेशनशिप बिल्कुल ठीक है, ठीक है। यानी कि अपर लिप का जो लोअर बॉर्डर है और अपर इंसाइजर्स की जो बिल्कुल ठीक लग रहा है, तो दिस इज नॉट अ ट्रू कैंडिडेट। अगर हम इसको एक्सट्रूड करते हैं इस केस को तो रेस्ट पोजीशन पे इंसाइजर शो बहुत ज्यादा हो जाता, पर जाहिर बात है रेस्ट पे ज्यादा होता तो स्माइल पे भी ज्यादा होता। हाउएवर विद द इंट्रूजन ऑफ द मोलर यू आर करेक्टिंग द वर्टिकल प्रोपोर्शन ऑफ द पेशेंट एज वेल, ठीक है। इसके बाद हम है कि हाइपल हेडगियर यूज कर सकते हैं क्लास टू पैटर्न में। हाइपल हेडगियर वाला यूज करने में या मोलर्स के इंट्रूजन में वो उसके क्लास टू को भी अफेक्ट करेगा। कैसे क्लास टू अफेक्ट करेगा? विद द इंट्रूजन विद डिक्रीजिंग द वर्टिकल प्रोपोर्शन द मैंडिबल विल स्विंग एंटीरियरली, ठीक है। जिस तरह हमने क्लास में भी हमने कहा था कि जी फिंगर रख के देखिए, जो विद द डाउनवर्ड बैकवर्ड रोटेशन ऑफ द मैंडिबल जो है वो आहिस्ता आहिस्ता क्लास टू में बढ़ रहा था, इसी तरह ये रिवर्स हो रहा है कि अगर हम पोस्टीरियर सेगमेंट को की डेवलपमेंट को कंट्रोल कर रहे हैं या पोस्टीरियर मोलर्स को इंट्रूड कर रहे हैं तो वो जो है वो स्विंग करके मैंडिबल अपवर्ड एंड फॉरवर्ड रोटेट करना शुरू कर देगा, ठीक है। और इसमें हम हाइपल हेडगियर दे रहे हैं 14 से 16 घंटे के लिए, आपको पता ही है कि थिक बाइट ब्लॉक्स दे सकते हैं और वो उसको क्लास टू मैकेनिक्स जो हैं वो उसको जो है वो पॉजिटिवली अफेक्ट करेंगे क्लास टू स्केलेटल पैटर्न को। हाइपल हेडगियर और थिक बाइट ब्लॉक्स के साथ हम पोस्टीरियर को इंट्रूड कर सकते हैं या डेवलपमेंट को रोक सकते हैं। ऑर्थोडोंटिक मैकेनिक्स में हम क्या करते हैं कि किम अप्लायंस यूज होती है। किम अप्लायंस का थोड़ा सा मैं आपको आइडिया दे दूं कि इस तरीके से उसमें लूप्स बने हुए होते हैं और लूप्स बने का मकसद क्या होता है कि इंसाइजर्स के दरमियान में जो है वो लूप्स आ रहे होते हैं। उसका क्या करते हैं कि हम मोलर्स को किसी भी तरीके से अगर टिप बैक कर दें, यानी डाउनवर्ड पोस्टीरियरली टिप कर रहे हैं, तो कॉन्सेप्ट क्या था कि इनिशियल उनकी लॉजिक या फिलोसफी ये थी कि ऑल द पोस्टीरियर्स आर मेजरली टिप, तो दिस अप्लायंस व्हाट दिस अप्लायंस इज डूइंग, दिस इज पोस्टीरियर टिपिंग द पोस्टीरियर टीथ। इसी तरह रिवर्स कर्व या रॉकिंग हॉर्स आर्च वायर क्या है कि रॉकिंग हॉर्स या रिवर्स कर्व वायर इस तरीके से होती है, ये एंटीरियर सेगमेंट से पास हो जाएगी और ये वायर जो है वो मोलर में से पास कर रही होगी। जब मोलर्स में से पास करेगी, फॉर एग्जाम्पल दिस इज द मोलर और फॉर एग्जाम्पल दिस इज द मोलर और उसमें से ये वायर इस तरीके से पास करेगी तो ये उसको डिस्टली टिप करेगी। डिस्टली टिप यानी कि उसको डिस्टल टिप करने की वजह से क्या है कि वो मोलर्स जो हैं वो डिस्टल टिप होने के साथ जो है वो
उसकी जो है वो एंटीरोपन बाइट ठीक होना शुरू हो जाएगी, ठीक है। इसके बाद आ जाता है स्केलेटल डिवाइसेस, स्केलेटल एंकरेज डिवाइसेस। उसमें हम प्लेट्स भी यूज कर सकते हैं कि जिस तरीके से हम यहाँ पे स्क्रू लगाया हुआ था, तो जाइगोमेट्रिक बट्रेस के ऊपर प्लेट लगा के, प्लेट हम कब लगाते हैं कि जब हमें बहुत ज्यादा हैवी फोर्सेस लेनी होती है, ठीक है। तो प्लेट लगा के भी इंट्रूजन की जा सकती है, और इंट्रूजन करते वक्त एक चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है कि टिपिंग ऑफ द मोलर। फॉर एग्जाम्पल आपने जो है वो एक जो है वो लगाया टैड इस तरफ, ठीक है, यहाँ पे टैड लगाया और यहाँ से फोर्स लगाना शुरू कर दी, तो मसला उसमें ये है कि अगर सिंगल या बकल साइड से फोर्स लग रही है तो मोलर बकल कस विल मे टिप टूवर्ड द फोर्स। फॉर एग्जाम्पल ये आपके बकल साइड है, यहाँ पे टैड लगाया और ये मोलर इस तरीके से आ रहा है, और टैड सॉरी हमने ऊपर सॉरी करके ऐसे करके ये मोलर है और टैड बकल सेगमेंट पे लगा दिया। अगर इधर से सिर्फ एक पॉइंट ऑफ अटैचमेंट है तो क्या हुआ कि ये मोलर इस तरीके से टिप कर सकता है कि ये इंट्रूड करते साथ साथ इसका जो बकल कस्प है वो टैड की तरफ मूव कर रहा है। तो हुआ क्या, इसके साथ पैरेटल कस्प हैंग कर गया, ठीक है। सिंपल लॉजिक क्या है कि आपने बकल साइड से इंट्रूड किया ना, तो बकल साइड से इंट्रूड हो गया, अब रोटेट होते होते ये स्विंग कर गया इस तरफ, तो यू हैव टू हैव अ टू पॉइंट अटैच, टू पॉइंट कॉन्टेक्ट के पैरेटल साइड पे भी एक टैड लगाया और उससे एक अटैचमेंट दी, उसके साथ एक अटैचमेंट दी और यहां से भी उसको इंट्रूड करना शुरू किया, तो दोनों साइड पे इंट्रूड करने की वजह से, दोनों साइड पे इंट्रूड करने की वजह से वो कंफर्टेबली या इजिली आ गया और आपको पैरेटल कस्प हैंगिंग इंट्रूजन के टाइम नहीं हुई, ठीक है। इसके अलावा एंटीरोपन बाइट के ट्रीट करने के हम डिफरेंट मेथड्स को डिस्कस कर रहे हैं। एक मेथड हमने क्या किया कि ग्रोइंग पेशेंट है तो हाइपोल हेडगियर दे सकते हैं, एक मेथड हमने क्या किया कि हम थिक बाइट ब्रेक दे सकते हैं, थोड़ा सा और पेशेंट बड़ा है तो रिमूव प्लाइंस के साथ कैपिंग दे सकते हैं, बकल कैपिंग जो उसके पोस्टीरियर सेगमेंट की डेंटुलर इरप्शन को रोके, और पेशेंट बड़ा है तो हम फिक्स अप्लायंसेस यूज कर सकते हैं। फिक्स अप्लायंसेस में हमने किम मैकेनिक्स जिसमें के लूप्स दिए थे ब्रैकेट्स के दरमियान, या रिवर्स कर्व नाइटाई दी जो मोलर को डिस्टली टिप कर रहे हैं। डिस्टली टिप करने के साथ क्या लॉजिक है कि अगर मोलर थोड़े से डिस्टली टिप कर गए तो एंटीरोपन बाइट में गेट क्लोज्ड। इसके बाद उन्होंने डिस्कस किया कि टेम्पररी एंकर डिवाइसेस यूज कर सकते हैं बकल साइड पर, पैरेटल साइड पर, या प्लेट्स यूज कर सकते हैं स्केलेटल प्लेट्स, जो कि जो बिल्कुल वही सर्जरी की जो फिक्सेशन के लिए प्लेट्स यूज हो सकती है वही प्लेट्स हैं, उसके साथ हम कर सकते हैं। हाउएवर इफ वी हैव अ केस ऑफ द बायमैक्सटेंटोलर प्रोट्रूजन, बायमैक्सटेंटोलर प्रोट्रूजन में क्या हुआ था कि आपके पास जो थे वो अपर टीथ भी प्रोक्लाइन थे, लोअर टीथ भी प्रोक्लाइन थे, एंड इफ यू हैव एन एंटीरियर ओपन बाइट बिटवीन द इंसाइजस, तो विद द रिट्रोक्लिनेशन ऑफ द अपर इंसाइजस बैकवर्ड, एंड तो अपर और लोअर इंसाइजस के रिट्रोक्लाइन होने की वजह से, अपर एंड लोअर इंसाइजस के रिट्रोक्लाइन होने की वजह से एंटीरियर ओपन बाइट ठीक होगी, ठीक है ना। अगर अपर टीथ प्रोक्लाइन था, लोअर टीथ प्रोक्लाइन था, अपर लोअर टीथ दोनों रिट्रोक्लाइन हुए तो एंटीरियर ओपन बाइट जो है वो ठीक होना शुरू हो गई। इसके साथ क्या है कि जो स्टेबिलिटी है वो ज्यादा होगी इफ एट द एंड ऑफ द ट्रीटमेंट यू हैव यू वुड बी डेवलपमेंट एंड गेट द कॉम्पिटेंट लिप्स, ठीक है। तो अगर बायोमैक्स प्रोटोजन थी उसको आपने ठीक किया, एंटीरियर ओपन बाइट ठीक हो गई और जो है वो लिप कॉम्पिटेंट हो गए, तो इट विल दिस केस विल बी मोर स्टेबल। अच्छा, दिस इज डिफिकल्ट टू असर्टेन द एग्जैक्ट इटियोलॉजी ऑफ द एंटीरियर ओपन बाइट इन द टंग थ्रस्ट, लेकिन आप उसमें कमिट कर लेंगे उसको सॉरी कमिट करने से पहले डिस्कस कर लें कि जो है वो कि उसकी कॉज और उसकी रिटेंशन फिलोसफी को हम डिस्कस कर लें उसको स्टार्ट ऑफ द ट्रीटमेंट। सर्जिकल ऑप्शन क्या है, सर्जरी में आप ये देखें कि अगर आप गौर से देखें, ये पेशेंट है जिसमें कि स्केलेटल ओपन बाइट का पेशेंट है, स्केलेटल ओपन बाइट के फीचर्स क्या थे कि मैक्सिलर पोस्टीरियर टिप डाउन है, मैंडिबल की मॉर्फोलॉजी में उसके फीचर्स आ रहे होते थे, तो अगर बहुत ज्यादा एक्सट्रीम जो है वो एंटीरियर ओपन बाइट है और इंसाइजर शो भी आपका ऑप्टिमम है, ठीक है, यानी कि इंसाइजर शो ऑप्टिमम का मतलब क्या है कि आप यहाँ से एक्सट्रूड उसको नहीं कर सकते, द ओनली ऑप्शन लेफ्ट विद कि आप उसको वर्टिकल रिड्यूस करने के लिए डिफरेंशियल, या वर्ड देखें डिफरेंशियल, डिफरेंशियल का मतलब क्या है कि यहाँ पे आपने ज्यादा की, यहाँ से आपने कम की, डिफरेंशियल इंपैक्शन का मतलब क्या है, मैक्सिलरी डिफरेंशियल इंपैक्शन फ्रॉम वन एस्पेक्ट दिस ग्रेटर इंपैक्शन, फ्रॉम द एंटीरियर एस्पेक्ट देर इज लेसर इंपैक्शन। ये डिफरेंशियल जो है वो एंटो पोस्टीरियर प्लेन में भी हो सकती है, लेफ्ट राइट प्लेन में भी हो सकती है, किसी भी एक्सिस में आप या किसी भी प्लेन में ले सकते हैं। तो मैक्सिलरी डिफरेंशियल इंपैक्शन के साथ देर इज ग्रेटर इंपैक्शन ऑन द पोस्टीरियर एस्पेक्ट एंड द
the inclination of the parietal plane is being changed with the surgery. So there is an option, and this is more, much more stable option. जो डेफिनेटली हम ऐसे पेशेंट में यूज करेंगे जिसमें गमी स्माइल है या इंसाइजर शो बिल्कुल ऑप्टिमम है, फिर यू कैन नॉट डेफिनेटली प्रोसीड फॉर द स्ट्रेन ऑफ द इंसाइजर, सो यू हैव टू इंक्लूड द मोलर्स, एंड वन वे टू इंक्लूड द मोलर्स इज द मूवमेंट ऑफ द बोन. तो उसमें टीथ ऑब्वियसली साथ मूव कर जाएंगे. अच्छा, इसमें दूसरा कॉन्सेप्ट है ऑटो रोटेशन. ऑटो रोटेशन मीन्स का मतलब क्या है कि एज यू सी द मैंडिबल इज हिटिंग टू द मैक्सिला ऑन दिस प्लेन. So after the differential impaction, the greater posterior movement in the upper plane, superiorly in the posterior zone and lesser in the anterior zone, you would be having upward and forward rotation of the mandible. This is auto ka matlab kya hai ki ye automatic rotate hua, aapne kuch nahi kiya, you have corrected and you have manipulated in the maxilla. ठीक है, मैक्सिला को आपने सिर्फ मैनिपुलेट किया ना, तो वर्ड ऑटो रोटेशन का इस सेंस में उन्होंने यूज किया है कि मैंडिबल ऑटोमेटिकली रोटेट करके आगे की तरफ आ गया है. सो द वर्ड ऑटो रोटेशन इज यूज्ड. हाउएवर, इवन आफ्टर द करेक्शन इंपैक्शन इन ऑफ द मैक्सिला, आपके इंटीरियर ओपन बाइट ठीक नहीं हुई. अब इसमें क्या क्या कर सकते हैं, आप कॉमन सेंस के साथ सोचें. एक तो डिफरेंशियल इंपैक्शन की, However, there is a possibility कि आप उसको occlusal parietal plane को rotate भी कर सकते हैं, यानी कि downward भी लेके जा सकते थे. उसके बाद भी नहीं होती तो mandible को भी हम cut करके mandible advancement and mandible rotation के साथ भी उसको हम ठीक कर सकते थे. ठीक है, तो अच्छा, फिर उसमें क्या है कि ये थी सर्जिकल ऑप्शंस. अब हम आते हैं कि वो पेशेंट जिसमें कि इंक्रीज्ड वर्टिकल प्रोपोर्शंस है एंटीरियर ओपन बाइट के साथ, तो हम जो है उसको कैसे मैनेज करेंगे. यहाँ पे वर्ड दिया हुआ है रिड्यूस्ड ओवरबाइट. रिड्यूस्ड ओवरबाइट मींस कि ओवरबाइट कम है, यानी कि ओपन बाइट टेंडेंसी है. ठीक है, तो द पॉइंट इज दिस, व्हाट वी आर गोइंग टू डिस्कस राइट नाउ, कि वी आर गोइंग टू डिस्कस कि व्हाट वुड बी अवर मैकेनिक्स स्ट्रेटजी इन केस ऑफ ओपन बाइट टेंडेंसी या जिनकी रिड्यूस्ड ओवरबाइट है. हम उसमें क्या करेंगे कि ऐसे पेशेंट्स में डिफरेंस क्या आता है कि आपका जो है स्पेस क्लियर बहुत जल्दी होता है. फॉर एग्जाम्पल, आपने लोअर फाइव एक्सट्रैक्ट किया तो क्या हुआ कि 6 और 7 बड़े रेडिली आगे आगे. क्यों रेडिली आगे आगे एंटीरियर ओपन बाइट केसेस में, उसकी वजह है कि इंक्लिनेशन ऑफ द ऑक्लूजल प्लेन विल बी कम्प्लीटली डिफरेंट एज कम्पेयर टू द लो एंगल पेशेंट. ठीक है, सादा जबान में अगर मैं कहूँ तो बात यह है कि अगर आपका जो हाई एंगल का पेशेंट है या एंटीरियर ओपन बाइट टेंडेंसी का पेशेंट है, उसका ओरिएंटेशन ऑफ द ऑक्लूजल प्लेन इस तरीके से है. ठीक है, अब इसमें जो मोलर्स लगे हुए हैं ऐसे ऐसे, वो एक दूसरे को इस तरीके से हिट कर रहे हैं कि आफ्टर हिटिंग द आफ्टर ऑक्लूजन ऑफ द अपर एंड लोअर टीथ, उनका जो एंटीरियर कंपोनेंट एंटीरियर वेक्टर ऑफ द ऑक्लूजल फोर्सेस है वो ज्यादा है. ठीक है, बिल्कुल इसके ऑपोजिट आप देखें कि एक ऑक्लूजल प्लेन बिल्कुल फ्लैट है. अब यहाँ पर अपर और लोअर मोलर जो आपस में मिल रहे हैं, इसमें वर्टिकल वेक्टर ऑफ द ऑक्लूजल फोर्स बहुत कम है. मेक सेंस? ठीक है, तो हाई एंगल पेशेंट या ओपन बाइट टेंडेंसी के पेशेंट में अगर आप लोअर फाइव एक्सट्रैक्ट करते हैं या कोई भी एक्सट्रैक्शन कर रहे हैं, तो हमें उसमें एंकरेज ज्यादा रखनी पड़ती है. पोस्टीरियर टीथ को होल्ड ज्यादा करने की जरूरत पड़ेगी. क्यों ज्यादा करने की कोशिश करेगी कि पोस्टीरियर टीथ मे मूव फॉरवर्ड एंड इन द एंटीरियर डायरेक्शन, एंड दिस मे यूटिलाइज ऑल द स्पेस विच यू वॉन्ट एंड यू नीड फॉर आइदर फॉर द करेक्शन ऑफ द क्राउडिंग और फॉर द रिट्रैक्शन ऑफ द अपर लेबल सेगमेंट. ठीक है, दूसरा उसमें क्या है कि हम मोलर्स की एक्सट्रूजन को अवॉइड करते हैं. क्यों अवॉइड करते हैं, क्योंकि पैरेलल पेशेंट की जो है इंक्रीज वर्टिकल प्रोपोर्शंस है, इंक्रीज वर्टिकल प्रोपोर्शन है और एंटीरियर ओपन बाइट है, तो कुछ भी हमने मैकेनिक्स करते हुए देखना है कि वी हैव टू अवॉइड द एक्सट्रूजन ऑफ द मोलर बिकॉज दिस मे इंक्रीज द लोअर फेशियल हाइट. ठीक है, अगर हम हाइपोल हेडगियर यूज कर रहे हैं तो हाइपोल हेडगियर को हमने इस तरीके से यूज करना है कि वो उसके सेंट्रल रेजिस्टेंस से पास करे, एंड नेवर बी यूजिंग द सर्वाइकल पुल हेडगियर. सर्वाइकल पुल हेडगियर जो है वो उसके वर्टिकल को इंक्रीज करता है किसी भी पेशेंट के. ठीक है, क्योंकि सर्वाइकल का मतलब क्या है कि उसके गर्दन से जो पॉइंट ऑफ अटैचमेंट है एक्सटर्नल अटैचमेंट, तो अगर फोर्स जो है वो मोलर या इंट्रा अटैचमेंट से फोर्स डाउनवर्ड जा रही है, तो ये उसके अपर के पोस्टीरियर सेगमेंट को एक्सट्रूड करेगा. इनके एक्सट्रूजन के साथ जो है वो उसका वर्टिकल रेज करेगा. सो अभी तक हमने क्या बात की कि वो पेशेंट जो कि हाई एंगल पेशेंट है, उसमें स्पेस के लिए बहुत ज्यादा होता है, उसमें एंकरेज रिक्वायरमेंट बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है. इस पेशेंट में हम एक्सट्रूजन ऑफ द मोलर्स को जो है वो अवॉइड करते हैं, सर्वाइकल पुल हेड के नहीं दे सकते. और अगर हम एक्सपेंशन कर रहे हैं, एक्सपेंशन में क्या होता है कि जो है वो कोई अगर एक तो डिसजंक्शनल एक्सपेंशन है या स्केलेटल एक्सपेंशन है, अगर वो नहीं उस कोई एक्सपेंशन हम
स्केलेटल एक्सपेंशन हो भी, तब भी उसमें थोड़ा बहुत कंपोनेंट जो है वो डेंटोवेलुलर सेगमेंट का आता है. डेंटोवेलुलर सेगमेंट जो मोलर इस तरीके से है, एक्सपैंड होने के साथ क्या होगा कि आहिस्ता उसका पैरेटल कस्प हैंग कर सकता है. अगर पैरेटल कस्प हैंग करता है और इस तरीके से नीचे की तरफ आ जाता है, सॉरी इसे मैं बताता हूँ, और इस तरीके से वो इधर आ जाता है एक्सपैंड करने के बाद, तो पहले इस तरीके से था, आपने उसकी एक्सपेंशन की और एक्सपेंशन के बाद वो नीचे को आ गया ऐसे को. पैरेटल कस्प हैंग करने के बाद हुआ क्या कि मैंडिबल हैज बीन रोटेटेड डाउनवर्ड एंड बैकवर्ड, नीचे की तरफ रोटेट कर गया. तो वो उसमें पेशेंट में आपने ऐसा नहीं करना, क्योंकि वो आपको उसमें कर सकता है. क्लास टू और क्लास थ्री इंटरमैक्सिलरी ट्रैक्शन नहीं यूज करेंगे हाई एंगल पेशेंट में. क्यों नहीं यूज करेंगे? क्योंकि इनका एक ना एक वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ द फोर्स है. ठीक है, जैसे कि अपर थ्री से लोअर सिक्स तक आपने क्लास टू इलास्टिक रन किया, जो अपर थ्री से लोअर सिक्स तक था वो क्लास टू इलास्टिक था. अब इसकी एक सेजिटल कंपोनेंट ऑफ द फोर्स है और एक वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ द फोर्स है. इसको कम करने के लिए मैंने आपको क्या तरीका बताया था क्लास में, कि लेटरल साइजेस से एंगेज कर लें और लोअर के सेवन से एंगेज कर लें. नाउ द इलास्टिक इज बीइंग रन फ्रॉम दिस अटैचमेंट टू दिस अटैचमेंट. अब इसमें क्या हुआ कि इसका सेजिटल वेक्टर ऑफ द फोर्स बढ़ गया और वर्टिकल वेक्टर ऑफ द कम हो गया. कम भी हो गया, हाउएवर द पॉइंट इज दिस, कि इसमें वर्टिकल कंपोनेंट ऑफ द फोर्स विल बी डेफिनेटली बी देयर. मूविंग ऑन, क्लास टू क्लास थ्री इलास्टिक यूज नहीं करेंगे एक्सपेंशन करते हुए, पैरेटल कस्प की हैंगिंग को रोकेंगे. मोलर्स एक्सट्रूजन को अवॉइड करने के लिए बेहतर देखा गया कि सर्वाइकल पुल हेडगियर नहीं यूज करेंगे. स्पेस क्लोजर बड़ी इजिली हो जाता है, सो वी हैव टू गिव and we have to control the anchorage. Coming to the posterior open bite, what is posterior open bite? If the posterior tardy nerve in contact and if there is still a lateral open bite, jo hai wo hum, which is very commonly and easily seen after the extraction of the first premolar, molar, hume milegi to due to the lateral spread of the tongue ki wajah se hum bahut commonly mil sakti hai, ya kisi deciduous cheese ke ankylosis hone ki wajah se mil sakti hai, ya kisi ki sab uski infraocular ki wajah se mil sakti hai ki zuban jo hai first molar extract hua, koi infraocluded hai, koi teeth recently extract kiya, to zuban us side pe aa jayegi jiske se lateral open bite develop ho sakti hai. However, coming to the different causes of the infraocclusion of the deciduous molar, mein dekhen ki if the deciduous molar is being ankylosed, this ankylosis is pretty much common. This is so common, this is between 8 to 14%. 8% se, from 8% to 14%, this is common. From 8 to 14%, from age 6 to 11, 6 to 11 years mein jo hai wo 8 to 14% patient mein deciduous teeth ankylosed honge. This is so common, so you have to change very carefully. However, the evidence suggests ki agar sirf hum usko carefully monitor kar rahe hain, to 96% of the ankylosed deciduous molar without having any side effect, without any problem, exfoliate kar jate hain within 12 months if you have having the developing permanent successor. जैसे कि इसमें देख सकते हैं परमानेंट सक्सेस से रब कर रहा है, तो वो एंकलोज डिसीडुअस को बड़े इजीली ठीक कर सकता है. ठीक है, और लेकिन अगर तो सक्सेसर परमानेंट सक्सेसर नहीं है, तो इट इज ऑलवेज प्रेफरेबल कि हम एंकलोज टूथ को जो है वो एक्सट्रैक्ट कर दें एज अर्ली एज पॉसिबल, क्योंकि वो उसके डेंटल डेवलपमेंट को भी सही तरीके से होने दे सकता. हाउएवर दिस इज मैनेज्ड बाय केस टू केस बाय टेकिंग टू कंसीडरेशन ऑफ द स्पेशलिस्ट. कॉम्प्लिकेटेड फैक्टर्स हैं, वो आप स्पेशलिस्ट को दिखाने ज्यादा बेहतर है जहां पे एंकलोज डिसीड्यूस टीथ है और नीचे परमानेंट नहीं है. तो ये जरा कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन बन जाती है जहां पे स्पेशलिस्ट ओपिनियन इज रिक्वायर्ड. हाउएवर द क्लासिकल मैनेजमेंट पैटर्न इज द एक्सट्रैक्शन ऑफ द ankylosed tooth, so as ke wo dentovelular segment ki development ko stop na kare. Jahan par permanent successor maujood hai, ankylosed tooth hai, usme zyada pareshani wali baat koi nahi hai. 96% wo patients mein agar hum simple observation ke sath within 12 months jo hai wo aa jayenge. Lekin usme ek cheez jo dekhne wali hai ki ankylosed deciduous teeth mein aap ye dekhe ki opposing tooth erupt to nahi karna shuru kar gayi hai, adjacent teeth us space mein. For example, if I let me draw, अगर आपके पास एक ankylosed deciduous teeth है, तो adjacent teeth may be normal रह सकते हैं, या adjacent teeth उसमें उस extraction space में tip करना कर सकते हैं, या उस जो space develop हुई due to the increase in the vertical proportion by the growth of the ramus, तो opposing teeth erupt भी कर सकता है. ठीक है, तो इस situation में आपने उसको जरा केयरफुली मॉनिटर करना है. ठीक है, या दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है जिसमें पोस्टीरियर ओपन बाइट आ सकती है, वो प्राइमरी फेलियर ऑफ द इरप्शन या मैकेनिकल फेलियर ऑफ द इरप्शन है. प्राइमरी फेलियर ऑफ इरप्शन इज अ कंडीशन इन व्हिच द मोलर्स आर इन्वॉल्वड एंड ऑल द टीथ डिस्टल टू द फर्स्ट अफेक्टेड टूथ. यानी कि अगर इफ दिस इज द फर्स्ट अफेक्टेड टूथ, देन ऑल द टीथ डिस्टल टू द फर्स्ट अफेक्टेड टूथ दे वुड बी इन्वॉल्वड. ठीक है, तो
ये इसमें प्राइमरी फीचर फेलियर ऑफ रप्शन का करैक्टरिस्टिक फीचर है. मोस्टली इसमें मोलर्स इन्वॉल्व होते हैं, अपर लोअर मोलर्स इन्वॉल्व होते हैं. ये जेनेटिक जीन्स की वजह से होता है, पैराथायरॉयड रिसेप्टर 1 जीन की वजह से. इसको अगर ऑर्थोडोंटिकली दे आर नॉट एंकलोज, हाउएवर इफ यू ट्राई टू मूव दिस टीथ ऑर्थोडोंटिकली दे मे गेट एंकलोज. ठीक है, इनमें एंकलोसिस हो सकती है. और जो मैकेनिकल फेलियर ऑफ रप्शन क्या है कि देखिए जैसे ये तो था, ठीक है, अब क्या है कि 7 जो है वो इसको मैकेनिकली ब्लॉक कर रहा है इसके इरप्शन को. हाउएवर इसके क्लासिकल एक्सट्रक्शन क्लासिकल इरप्शन पैटर्न में बहुत पहले इरप्ट हो जाता है 6. हाउएवर ड्यू टू सर्टन मैकेनिकल बैरियर मैकेनिकल रीजंस की वजह से वो तरफ नहीं कर पा रहा, तो क्या होएगा कि रेमस की डेवलप की वर्टिकल ग्रोथ तो कंटिन्यूड है, जो है बोन तो ग्रो कर रही है मैक्सिलरी मैंडिबल की. ठीक है, अगर आप रिकॉल कर सकते हैं कि जुवेनाइल ऑक्लूजल इक्विलिब्रियम को, तो आपके बोन्स तो ग्रो कर रही है लेकिन टीथ मैकेनिकल फेलियर ऑफ रप्शन की वजह से या प्राइमरी फेलियर ऑफ रप्शन की वजह से नहीं ग्रो कर पा रहे, तो दे विल बी ग्रेजुअली प्रोग्रेसिंग पोस्टीरियर ओपन बाइट. कमिंग मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट पॉइंट के कंडाइलर हाइपरप्लेजिया की वजह से, कंडाइलर हाइपरप्लेजिया में क्या हुआ कि द कंडाइल स्टार्ट पॉलीफ्रेटिंग, जिसमें कंडाइलर कार्टिलेज पॉलीफ्रेट करते चले जा रही है और सेल डिवीजन ऑफ द कंडाइलर हाइड्रेशन है. तो उसमें आपको क्योंकि देखो ना कंडाइल अगर ग्रो करता चला जा रहा है तो पोस्टीरियर ओपन बाइट आ जाएगी, और उसमें क्या हुआ कि जो है वो पोस्टीरियर ओपन बाइट की वजह से जो आ रही है अगर तो हाइपरप्लेजिया इन द कंडाइल है तो कंडाइलेक्टमी करेंगे. अगर फिर ये देखने के हॉटस्पॉट के एक्टिव ग्रोथ हो रही है नहीं हो रही, अगर एक्टिव ग्रोथ नहीं है तो फिर हम उसकी ऑर्थोगनेथिक सर्जरी के साथ उसकी मैनेजमेंट देख सकते हैं. ठीक है,